हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स पान से मल। देखिए फ्रेंड, ये जो है एक पावर एम्पलीफायर है CA12। ये इसकी चैनल है, ये कंडेंसर और ये फैन और ये बीच का ऑडियो बोर्ड। देखिए फ्रेंड, ये इसकी पावर स्विचिंग बोर्ड, ये इसके मॉसफेट और ये इसके दूसरे चैनल। देखिए फ्रेंड, जो इसके अंदर प्रॉब्लम है आपको बताते हैं। प्रॉब्लम इसमें यह है कि इसमें ऑडियो नहीं आ रहा है, आवाज़ नहीं दे पा रहा है ये। देखिए फ्रेंड, ये इंडिकेटर इसके प्रोटेक्शन के चले गए, लेकिन इसमें जो है साउंड इंडिकेटर के सिग्नल के नहीं जल रहे हैं, प्रोटेक्शन वगैरह नहीं आ रहा है, फिर भी इसके अंदर ऑडियो नहीं आ रहा है। दोनों चैनल ओके हैं, कोई प्रोटेक्शन का फॉल्ट नहीं है, फिर भी इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है। देखिए फ्रेंड, सब कुछ हमने चेक कर लिया, आखिरी में इस प्लेट में प्रॉब्लम निकली। फाइनली हमारा ये एम्पलीफायर जो है ओके हो चुका है। आइए आपको चलाकर टेस्ट करके दिखाते हैं। देखिए ये आ गया हमारा सिग्नल का इंडिकेटर और आवाज़ भी बढ़िया से आ रही है। वीडियो अच्छा लगा